हेलो दोस्तों, राधे राधे। अंज नहीं सुना, नहीं उधर नहीं जा, अंज नहीं जा। ये देखिए, ये है सेमर का पेड़ और इसमें आप देख सकते हैं, अगर इस कैमरे में आए तो इसमें कॉटन है, रुई प्योर। इसमें इतना बड़ा बड़ा फ्लावर है, ऐसे पंचमुखी टाइप, ऐसे जैसे कोई फल हो ऐसे फट गया हो और उसमें से कॉटन निकल रहा हो पूरा बन भर, उसको एकदम फट के रुई रुई हर जगह पूरा उसमें फ्लावर की तरह, एकदम फूल की तरह दिख रहा है। धंस रहा होगा बेटा बिना स्लीपर के। आयरन है बेटा, पैर में चुभा क्या? ये छतनाग घाट, शाम नागेश्वर घाट। फ्रेंड्स को दिखा दो कि हमें उस पेड़ में से क्या मिला।